Like my video and subscribe my channel. Please press the bell icon. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद नदीम और आप देख रहे हैं एमएन प्रोजेक्ट चैनल। दोस्तों, आज मैं इस हेलीकॉप्टर की सिग्नल रेंज के बारे में, बैटरी टाइमिंग के बारे में और फ्लाइंग कंट्रोल के बारे में बात करने वाला हूं। अगर इसकी बैटरी टाइमिंग की बात की जाए तो इसकी बैटरी टाइमिंग 15 से 20 मिनट के दौरान है। अगर इसकी लॉन्ग सिग्नल रेंज के बारे में बात की जाए तो इसकी लॉन्ग सिग्नल रेंज 150 से 200 फीट है। अगर इसकी हाइट सिग्नल रेंज के बारे में बात की जाए तो इसकी हाइट सिग्नल रेंज 60 से 70 फीट है। अगर आपने इसकी फ्लाइंग कंट्रोल के बारे में देखना है तो इस वीडियो को यहाँ से आगे एंड तक ज़रूर देखिएगा।